हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम अरुण है। तो आज हम लोग साउंड से जो रिलेटेड हमारे टीवी में फॉल्ट आते हैं उसे कैसे सॉल्व करें और स्टेप बाय स्टेप उसका प्रोसीजर क्या है। और सबसे जो मेन जो काम होता है कि हम पहचाने कैसे कि हमारे टीवी में ही फॉल्ट साउंड का है या फिर अदर कोई, जैसे कि हम सेटअप बॉक्स अटैच करते हैं हमारे टीवी से या उसको अटैच करने के लिए एक वायर की ज़रूरत पड़ती है जिसको बोलते हैं 3RC वायर या ऑडियो वीडियो वायर, या जो गांव के लैंग्वेज में बोलते हैं लीड बोलते हैं उसको। तो अलग अलग तरीका उसका नाम है। तो वो वायर का फॉल्ट है या हमारे टीवी का फॉल्ट है। तो वो सब देखने से पहले, डिटेल में जाने से पहले, हम सबसे पहला जो काम है वो हम पहचाने की जो करना है हमको कि हम सबसे पहले पहचाने कैसे कि हमारी जो साउंड आईसी है वो हमारे सर्किट में कौन से लोकेशन कहाँ पर लगी हुई है। तो उसको जानने के लिए हमको सबसे पहले साउंड का कनेक्टर ढूंढना पड़ता है कि साउंड का कनेक्टर हमारे सर्किट में कहाँ पर है। तो साउंड का कनेक्टर ढूंढने का जो सिंपल तरीका है, हमारे साउंड में जो वायर लगा होता है, साउंड के जो वायर का कनेक्शन साउंड को स्पीकर को दिया रहता है, उस वायर को आप पकड़िए, सीधा ही सर्किट बोर्ड में वायर लगा रहेगा। जिस जगह पे लगा है उसे बोलेंगे हम साउंड का कनेक्टर। और साउंड के कनेक्टर के ठीक बाजू में हमारी साउंड आईसी लगी होती है। तो कनेक्टर किस तरह से लगे होते हैं वो हम देखेंगे। तो सबसे पहले हमारे सामने जो सर्किट पड़ा हुआ है, आप देख सकते हो कि यहाँ पर एक साउंड का कनेक्टर है जिसके बाजू में एक 1025 का कैपेसिटर लगा हुआ है। तो ये सप्लाई, मेन सप्लाई जो हमारे साउंड आईसी को जाती है वो यहाँ से ही जाती है, यहाँ से ही जाएगी। और उसके बाजू में देखिए यहाँ पर कनेक्टर लगा हुआ है। तो कनेक्टर ज़रूरी नहीं है कि हमारे कैपेसिटर के बाजू में हो, ऐसा कोई फिक्स लोकेशन नहीं कनेक्टर का। कनेक्टर हमारा यहाँ पर भी लगा सकता है, यहाँ पर भी लगा सकता है, कहीं भी लगा सकता है कनेक्टर। तो हमको सिर्फ स्पीकर का वायर पकड़ के आना है और कनेक्टर को देखना है। तो यहाँ पर जैसे कि कनेक्टर यहाँ पर लगा हुआ है, तो इसके ठीक बाजू हमारी एक साउंड की आईसी लगी है, जो कि ये इसका हीट सिंक है, जो इसका हीट इन्वायरमेंट में शेयर किया जाता है। इसलिए इतना जब भी हमारा आईसी ऑन होता है, जब इसको चलने के लिए वोल्टेज दिए जाते हैं, तो इसके अंदर हीट जनरेट होता है। जो हीट, अगर हम हीट सिंक ना लगाएं तो हमारी जो साउंड आईसी है वो जल्दी ही शॉर्ट हो जाएगी या ख़राब हो जाएगी। तो इसके वजह से हम क्या करते हैं, हीट सिंक लगाते हैं ताकि इसका जो हीट है वो इन्वायरमेंट में ईजिली शेयर हो जाए। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि आईसी लगी हुई है जिसका नंबर है 7297 की आईसी लगी हुई है। ये हमारा जो है साउंड आईसी है। तो इसके जो पिन कॉन्फ़िगरेशन है वो हम एक अलग से वीडियो बनाएंगे, उसमें देखेंगे क्या है। तो सबसे पहले हम इसके आज बेसिक्स जो फॉल्ट होते हैं कि जो इसके अंदर आते हैं वो हम देखेंगे आज। तो इसकी जो आईसी नंबर आपको बता दिया है, यहाँ पर 7297 करके लगा हुआ है। तो ये हमारा साउंड आईसी है, इस तरह से हम पहचानें। ये हमारा क्रोम आईसी है। तो एक और सर्किट में लेता हूँ उसमें हम पहचानेंगे कि साउंड की आईसी कौन सी है। सर्किट को मैं साइड में रखता हूँ और दूसरा सर्किट लेता हूँ। यहाँ पर एक मेरे पास ओनिडा का सर्किट है, ओनिडा कंपनी के। आपको सर्किट देख के मालूम पड़ जाता है ओनिडा सर्किट है। अभी इसके अंदर देखते हैं। अभी देखिए आपके सामने यहाँ पर एक सर्किट आया। तो इसके अंदर कैसा, देखो आपको दो कनेक्टर सिमिलर दिख रहे हैं। अब इसमें हमको पहचानना है कि साउंड का कनेक्टर कौन सा है। अभी जब ऐसे केस आया कि दो कनेक्टर हमको सिमिलर दिख रहे हैं, तो अभी क्या करें। तो वही काम हुआ, आपको साउंड का जो स्पीकर का वायर है उसको पकड़ के सीधा ही आपको बोर्ड में आना है। लेकिन इसमें क्या होता है, एक अलग से सर्किट लगा था फ्रंट साइड ओनिडा में। तो ये जो सर्किट है सीधा पहले वहाँ पर ऐसा लगता है, उसके बाद साउंड वहाँ से स्पीकर में जाता है। तो यहाँ पर जो साउंड का कनेक्टर हमको भी सर्किट में कैसा पहचानना वो देखते हैं। अभी हमको इसमें से पहचानना, इसमें से साउंड का कनेक्टर कौन सा है। तो सर्किट को सबसे पहले उल्टा करते हैं हम लोग, पलटी मारते हैं। पलटी मारने के बाद हमको यहाँ पर साउंड आईसी देखना है। तो ये हमारा साउंड की आईसी है। साउंड की आईसी आपको यहाँ पर है और उसके ठीक बाजू हमारा साउंड का कनेक्टर। देखो यहाँ पर जो भी अभी हमको कैसे मालूम पड़ा कि ये साउंड का कनेक्टर है। अभी आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो भी कनेक्शन इसके पिन से निकल रहे हैं वो सीधा ही हमारे साउंड आईसी में जा रहे हैं। देखिए यहाँ से भी देख लीजिए जा रहे हैं सब। तो इससे एक आइडेंटिटी मिलता है कि ये हमारा जो है कि साउंड का कनेक्टर है, साउंड आईसी उससे कनेक्टर। उसके बाद जो दूसरा जो 5 पिन का कनेक्टर था, ये हमारा ये वाला पिन था, जो कि RGB वोल्टेज है।
जो कि हमारे CRT बेस पे जाते हैं। तो रेड, ग्रीन, ब्लू प्लस, और उसके बाद उसके चलने के लिए 8 वोल्ट और यहाँ पर ग्राउंड का पिन है। तो ये हमारा वो कनेक्टर था। तो आपको यहाँ पर आपको एक आइडेंटिटी मिल गई होगी कि साउंड का कनेक्टर कौन सा है। तो ये हमारा साउंड का कनेक्टर हो गया और ये हमारा RGB कनेक्टर है। तो साउंड का कनेक्टर हमको यहाँ मिल गया। अब दूसरा सर्किट लेते हैं, इसके अंदर ही पहचान लेते हैं किस तरह से है। ये सर्किट से आप ज़्यादा ही फैमिलियर रहोगे, इसको आप बहुत अच्छी तरह से जानते हो सर्किट को, क्योंकि ये हमारा जो मार्केट का सर्किट है, जो कि किसी भी CRT जो 21 इंच या 14 इंच किसी भी सर्किट में, किसी भी टीवी में या किसी CRT पिक्चर ट्यूब में मैच कर जाता है। नहीं मैच करता तो हम लोग करवा देते हैं। तो यहाँ पर साउंड का कनेक्टर है, जो कि एक लेफ्ट हैंड साइड का है, एक राइट हैंड साइड का है। तो आपके टीवी में 2 स्पीकर लगे होते हैं, एक राइट हैंड साइड, एक लेफ्ट हैंड साइड। तो यहाँ पर देखिए 2 कनेक्टर, एक लेफ्ट साइड के लिए है, एक राइट साइड के लिए। उसके ठीक बाजू हमारे साउंड IC लगी हुई है। यहाँ पर देखो एक और IC लगी है, लेकिन इसके पिन थोड़े ज़्यादा हैं, इसके पिन थोड़े कम हैं। तो इसके अंदर 5 ही पिन आपको दिख रहा है, इसके अंदर आपको 7 पिन दिख रहा है। तो ये हमारा वर्टिकल का IC है, ये हमारा साउंड का IC है। तो साउंड के IC जो है पिन ज़्यादा भी हो सकते हैं, कम भी हो सकते हैं। अब तो आपको बता दिया कि किस तरह से पहचानते हैं। अभी उसके पहले हम लोग देखे जिसमें जो है कि बहुत ज़्यादा पिन थे, 15 पिन, 16 पिन थे। तो अलग अलग साउंड IC आती है, उसके नंबर चेंज हो गए तो पिन डायग्राम, पिन कॉन्फ़िगरेशन सब के सब चेंज होते हैं। उसके जो एक्स्ट्रा फंक्शन होते हैं साउंड IC के, जैसे कि म्यूट का, स्टैंड बाय ऑन का, अलग अलग पिन होते हैं। तो उसको हम पूरे डिटेल में जब साउंड का पूरा जब IC के बारे में उसके वोल्टेज डिफरेंस देखेंगे तब। लेकिन आज सिर्फ बेसिक है, तो बेसिक के बारे में आपको बताता हूँ। जैसे कि आप पहले आइडेंटिटी कर लें कि साउंड IC कौन सा है और प्रॉब्लम किसका है, CRT टीवी में, या साउंड का है, CRT टीवी का फॉल्ट है, या फिर हमारे सेटअप बॉक्स का फॉल्ट है, या फिर वायर का फॉल्ट है। तो ये हमारा साउंड IC है। अब हम आते हैं बेसिक पे एकदम। तो बेसिक स्टार्ट करने से पहले थोड़ा मैं वीडियो पॉज करता हूँ, अभी चालू करते हैं हम लोग बेसिक। अभी यहाँ पर मेरे पास एक सेटअप बॉक्स है जो कि वीडियोकॉन कंपनी की है, वीडियोकॉन D2H। तो इसके अंदर आप देख सकते हो कि इस तरह से है। हमारा जो सिग्नल आता है, जो हमारा सैटेलाइट से सिग्नल हमारे LNB पे आता है, LNB के बाद हमारे एक वायर के जरिए अपने घर पे पहुंचाया जाता है, घर के अंदर। और वो केबल सीधा ही आपको यहाँ पर लगाना पड़ता है, जिसके अंदर एक ऑडियो और वीडियो सिग्नल दोनों मिक्सिंग होकर आते हैं। अंदर उसका फिल्ट्रेशन का काम होता है, ऑडियो सिग्नल अलग किए जाते हैं और वीडियो का सिग्नल जो होता है अलग किए जाते हैं। वो काम इसके अंदर होता है। उसके बाद ऑडियो को एक सेपरेट पिन से भेजा जाता है और वीडियो को एक सेपरेट पिन से भेजा जाता है हमारे टीवी में। तो जो वीडियो का जो आपको बताता हूँ, यहाँ पर देखो नीचे लिखा है वीडियो, यहाँ पर LR लिखा है, मतलब स्पीकर लेफ्ट हैंड साइड, स्पीकर राइट हैंड साइड। तो ये दोनों पिन है, मतलब दोनों पिन ऑडियो के हैं। आपको रेड और वाइट वायर इंटरचेंज कर सकते हो, लेकिन आपको ब्लू वाला इंटरचेंज नहीं करना है। अगर आपको ब्लू भी इंटरचेंज करना है तो वाइट यहाँ पर भी चेंज करिए और आपकी टीवी में भी चेंज, मतलब कि जैसे अगर आपने यहाँ पर वाइट के जगह पे वाइट लगाया है, आप सेम टीवी में भी वाइट वायर वाइट पे ही लगाया है। अगर आपको उसको ब्लू में लगाना है तो यहाँ पर भी चेंज करिए ब्लू में और वहाँ पर भी चेंज कर दीजिए ब्लू में, ठीक है। और येलो वाला वाइट में लगा दीजिए, दोनों जगह पे। ऐसा नहीं कि आपने एक जगह यहाँ पर आपने येलो में लगाया है और टीवी में आपने वाइट में लगा दिया, जैसे कि आपको दिखाया था यहाँ पर। अब यहाँ पर आप देख सकते हो, जैसे कि यहाँ पर भी क्या है, देखो येलो वाइट और रेड, येलो वाइट और रेड। तो यहाँ पर भी ये दोनों सिग्नल जो हमारे ऑडियो के लिए है, ये हमारे वीडियो के लिए है। ये सिग्नल सीधा ही हमारे IC में जाते हैं, दो के दोनों सिग्नल। यहाँ पर देखो एक और एक IC लगाया है। ये IC जो है आपको AB1 AB2 का काम करने के काम देता है, ठीक है। जैसे आप AB1 करते हैं तो आपका पीछे का सर्किट ऑन होता है, AB2 करते हैं तो आपके जो आगे साइड का ऑडियो वीडियो का सिग्नल लगा रहता है वो काम करना शुरू करता है। तो यहाँ पर ये इस तरह से AB1 AB2 को जो सेपरेट करने के लिए IC लगाया गया है और उसके बाद सीधा ये कनेक्शन हमारे IC को जाते हैं। और ये जो आपको यहाँ पर जो और 3 पिन दिए है, ये हमारा ऑडियो वीडियो आउट का पिन है। जैसे कि आपको सेम चैनल दूसरे किसी टीवी में देखना है तो आप इस पिन का यूज कर सकते हो इस तरीके से। तो अब इसको हम लोग एक तरह से डीप में लेते हैं कि किस तरह से काम करता है ये। तो हम लोग थ्योरी थोड़ा पढ़ लेते हैं। अब डायग्राम में देख सकते हो किस तरह से है। जैसे कि हमारे जो सेटअप बॉक्स होता है उसके अंदर हमारा जो सैटेलाइट से सिग्नल रिसीव किया जाता है हमारे ट्यूनर पे। तो जो
पहले जो हमारे CRT टीवी में जो ट्यूनर लगे होते हैं, अभी उसका काम यहाँ से हटा दिया गया है। वो काम हमारे अभी वो काम जो है कि कंपनी वाले सीधा ही हमारे सेट बॉक्स में चला गया है। कि जैसे कि हमने यहाँ पर एक ट्यूनर लगाते थे, इसके अंदर एक सिंगल वायर डालते थे, उसके बाद हमारा ये आइस प्रोसेसर जो ऑडियो वीडियो सिग्नल को अलग करता था और हमारे स्क्रीन पे दिखाता था। लेकिन अभी ये सब काम जो है हमारे सेट बॉक्स को दे दिया गया है। तो सेट बॉक्स क्या करता है कि जो ऑडियो वीडियो सिग्नल को जो कि अपने ट्यूनर में लेता है, उसके बाद वो सिग्नल को ऑडियो का और वीडियो का सिग्नल सेपरेट करता है। उसके बाद जिस पोर्ट से हमको टीवी में सेंड किया जाता है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो सेट बॉक्स ने यहाँ पर सिग्नल लिया, रिसीव किया, उसके बाद उसने जैसे कि वीडियो सिग्नल, ऑडियो सिग्नल लेफ्ट हैंड साइड, ऑडियो सिग्नल राइट हैंड साइड। तो ये जो सिग्नल है वीडियो ऑडियो इसी तरह हमारे टीवी में भी होते हैं। इस तरह से वीडियो ऑडियो ऑडियो लेफ्ट एंड राइट, इस तरह से ऑडियो लेफ्ट एंड राइट। तो ये सिग्नल सीधा ही अभी हमको वीडियो को वीडियो से कनेक्ट करना पड़ेगा। इस तरह से यहाँ पर हमारा है, इसको कनेक्ट करने के लिए इस तरह से हम एक वायर यूज करते हैं जिसको बोलते हैं 3RC वायर, या आप ऑडियो वीडियो वायर बोल सकते हैं, आप जो भी नाम इसको देना है दे सकते हो। तो इसके अंदर भी सेम कनेक्शन वैसे ही होता है जैसे कि हमारे सर्किट में दिया हुआ है। आपको मैं वायर दिखाता हूँ, आप देख सकते हो सेम पोर्ट निकाला हुआ है इसके अंदर भी। ये वीडियो के लिए, ये ऑडियो के लिए, ये भी ऑडियो के लिए, ठीक है। ये लेफ्ट एंड राइट वाला है, इसी तरह के इसमें भी है। तो आप इसको अब ज़्यादातर प्रेफर करते हैं इसको वीडियो के लिए, इसको दोनों का ऑडियो के लिए। आप किसी को भी एक को वीडियो के लिए रेफ़र कर सकते हैं, ऐसा वायर में कुछ नहीं है। आप कोई भी इसमें से वीडियो के लिए और कोई भी आप इसमें से ऑडियो के लिए रेफ़र कर सकते हो। अगर समझ लो कि आपका येलो वायर ख़राब हो गया, इसके अंदर जो वायर लगे हो वो ब्रेक हो गए हैं, तो आप क्या करोगे? आप सीधा ही मार्केट से नया लेके आओगे? तो ऐसा ना करें। तो आप क्या कीजिए कि येलो वायर को आप ऑडियो के लिए यूज कीजिए, और इसमें से कोई एक वायर को समझ लो कि ये दोनों वायर आपका सही है, ये वाला वायर आपका ख़राब हो गया है, येलो वाला वायर आपका ख़राब हो गया है। तो इसमें से कोई भी एक वीडियो के लिए यूज कर सकते हो और इसको आप ऑडियो में डाल दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपका ऑडियो आता रहेगा किसी एक स्पीकर में। अगर समझ लो कि आपका एक स्पीकर एक वायर ख़राब आपका हुआ, तो एक स्पीकर आपका कभी कभी बंद भी हो जाता है। अगर किसी कनेक्शन में कैसा होता है कि आपका जो लेफ्ट एंड राइट साइड का जो स्पीकर चलता है वो एक ही वायर से, मतलब कि एक ही कनेक्टर से रहता है, और दूसरा सिर्फ ऐसे ही शो के लिए लगा रहता है। तो अब ऐसा है अगर टीवी आपका, तो एक लगा दोगे फिर भी आपका दोनों साइड से स्पीकर का आवाज़ आता रहेगा। और किसी में कैसा रहता है कि आप दोनों वायर देंगे, जैसे कि आपने लेफ्ट का लगाया तो लेफ्ट साइड में आएगा, राइट का लगाया तो राइट साइड में आएगा। तो ऐसे भी आते हैं कंपनी के टीवी, बहुत मैक्सिमम आते हैं ऐसे ही लेफ्ट हैंड राइट साइड का। तो जब आप दोनों लगाएंगे साथ में तो ये दोनों एक साथ आएंगे, दोनों स्पीकर में एक साथ साउंड आएंगे, ठीक है। तो आप ऐसा भी यूज कर सकते हैं इमरजेंसी के लिए। तो इस तरह से है। और उसके बाद कि जैसे कि आपको इसमें से अगर कोई भी वायर आपका ख़राब हो गया, जैसे कि इस तरह के से आप वायर यूज करते हैं लगाने के लिए। तो ये तीनों जो है कि ये हमारा कैसे येलो वाला वायर है, ये हमारा रेड है, और ये हमारा वाइट है, ठीक है। ये हमारा वाइट है। तो इसमें से आप कोई भी वायर, अभी आप वायर देखिए सिर्फ कनेक्शन के लिए यूज किया गया, कनेक्शन लगाने के लिए यूज किया गया है। तब कोई भी वायर किसी में भी यूज कर सकते हो, चाहे आप ऑडियो के लिए यूज कर सकते हो, चाहे आप वीडियो के लिए यूज कर सकते हो, चाहे आप ऑडियो लेफ्ट और राइट के लिए, दोनों के लिए यूज कर सकते हो। तो सबसे पहला काम हमारा क्या होता है, हम पहचाने कैसे कि हमारे जो कि टीवी में फॉल्ट है, सेटअप बॉक्स में फॉल्ट है। अभी आपको मैं बेसिक से बता दिया हूँ कैसे है। तो आपको फॉल्ट बताता हूँ किस तरह से पहचाने। सबसे पहला जो सपोज करो कि आपके टीवी में वीडियो नहीं आ रहा है, एक कंडीशन हो गया वीडियो आपके नहीं आ रहा है लेकिन ऑडियो आपका आ रहा है। आप सबसे पहले आपको ऑडियो समझ लो दोनों स्पीकर में आ रहा है, लेफ्ट एंड राइट साइड में दोनों में आ रहा है, लेकिन वीडियो नहीं आ रहा है। तो हो सकता है कि आपका ये वायर आपका ख़राब हो सकता है।
तो आप इसमें से कोई एक वायर इसमें लगा के चेक कर सकते हो कि वायर का फॉल्ट है कि नहीं। अगर समझ लो कि आपने वायर चेंज किया फिर भी वीडियो नहीं आया, तब क्या वायर का काम तो ख़त्म हो गया, मतलब वायर आपका सही हो गया, सही रहेगा। फिर आपको सेटअप बॉक्स चेक करना है। अब सेटअप बॉक्स कभी कभी क्या होता है, वीडियो सिग्नल नहीं देता, तो क्या करना है आपको, तो आपको आपके पास डीवीडी रहेगा तो एक डीवीडी लेके आओ, उसके अंदर आप डीवीडी के अंदर भी वीडियो सिग्नल आउट होता है, वहाँ पर आपको लगा के देख लेना है। अगर एक कंडीशन बनता है, अगर वीडियो समझ लो कि डीवीडी का वीडियो आपको दिखा रहा है लेकिन सेटअप बॉक्स का जो वीडियो चैनल आते हैं वो नहीं दिखा रहा है, तो आपका समझ लो कि वो सेटअप बॉक्स का फॉल्ट है, टीवी का फॉल्ट नहीं है। वैसा सेम का अगर सपोज करो कि आपको आपने डीवीडी भी लेके आया फिर भी सेम प्रॉब्लम रहा कि आपका वीडियो नहीं दिखा रहा है और ऑडियो आपका आ रहा है, तो उसी कंडीशन में आपको क्या होगा, आपके टीवी का फॉल्ट रहेगा, क्योंकि आपने वायर भी चेक कर लिया, सेटअप बॉक्स भी चेक कर लिया। अब सेम केस हमको किस में करना है, ऑडियो सेक्शन में। सपोज करो कि आपका वीडियो आ रहा है लेकिन ऑडियो नहीं आ रहा है, तो ऑडियो नहीं आ रहा है तो सबसे पहले आप वायर चेक करो। वायर इसी तरह से चेक करना है, अगर वीडियो आ रहा है तो वीडियो का ऑडियो में आप डाल के और ऑडियो का वीडियो वायर डाल के ऑडियो आप चेक कर सकते हो। एक कंडीशन हो जाएगा, ऑडियो आने लगेगा। दूसरे केस में क्या होगा, सपोज करो कि आपका वीडियो तो आ ही रहा है लेकिन ऑडियो नहीं आ रहा है, फिर उसी कंडीशन में आप जो है कि सेटअप बॉक्स एक बार आप चेक करना पड़ेगा। सेटअप बॉक्स चेक, अभी सेटअप बॉक्स अभी आप ऑडियो ऐसे भी चेक कर सकते हो बिना सेटअप बॉक्स यूज किए। आप वीडियो सिग्नल उसके अंदर लगा दीजिए, वीडियो सिग्नल आने दीजिए, ऑडियो का वायर आप क्या करिए, स्पीकर यहाँ से हटा दीजिए, सेटअप बॉक्स से हटा दीजिए, दोनों वायर निकाल लीजिए, मतलब दोनों वायर निकाल के इस तरह से आप इस तरह से रख लीजिए, ठीक है। दोनों वायर आप इसके फिंगर से आप ऐसा टच करो, आपको एक हमिंग का आवाज़ सुनाई देगा। इस कंडीशन में आपको सबसे पहले स्पीकर जो टीवी का वॉल्यूम है इसको आपको एकदम फुल रखना है, टीवी का वॉल्यूम आपको एकदम फुल रखना है और आपको ऐसा फिंगर से आपको टच करना है। आपको अगर ऑडियो आ रहा है तो समझ जाओ कि आपका जो सेटअप बॉक्स का फॉल्ट है, अगर ऑडियो नहीं आ रहा है तो समझ जाओ कि आपके टीवी का फॉल्ट है। ऐसे कंडीशन में आपको टीवी का ही प्रॉब्लम आता है, तो टीवी में आपको अभी जाना पड़ेगा, टीवी को खोलना पड़ेगा और वहाँ पर जाके आपको बहुत सारे काम करने पड़ते हैं, तो हम देखेंगे 1 बाय 1 उसको क्या क्या करना पड़ेगा जब साउंड नहीं आएगा। तो इस तरीके से आप जो है कि एक तरह का आइडेंटिटी ले सकते हो कि किसका फॉल्ट है, तो टीवी का फॉल्ट है या सेटअप बॉक्स का फॉल्ट है या फिर वायर का फॉल्ट है। तो ये तीनों हमने आपको जो थ्योरी था जो आप बाहर से कर सकते हो वो मैंने आपको बता दिया है। ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आपके लिए जब भी आप नए हो। जो पुराने मैकेनिक हैं उनको तो आइडिया रहेगा ये सब, लेकिन जो नए बंदे हैं उनके लिए अच्छा वीडियो है ये, और वो इससे एक आइडेंटिटी ले सकते हैं कि कैसे पहचाने कि हमारा जो टीवी का फॉल्ट है या फिर सेटअप बॉक्स का या फिर वायर का। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक करो, सब्सक्राइब करो और ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करो, ठीक है। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।